Hello friends, please subscribe my channel. We always create more videos for you. बंदर मामा पहन पजामा दावत खाने आए। लाल गुलाबी मिठाई साथ में पकोड़े लाए। आलू का पराठा बड़े मजेदार। सारे बच्चे खुशी से करे फिर हंसी ठहाके। बंदर मामा ने खाया खुश होकर मुस्कुराए। फिर सब मिलकर गाए, इसी तरह हम नाचे। Hello friends, please subscribe my channel. We always create more videos for you.